दोस्तों, क्या आपको पता है कि एरोप्लेन कितना एवरेज देता है? और क्या आप ये जानते हैं कि अगर हम चिंगम निगल जाएं तो क्या होगा? लेकिन इस फैक्ट को जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फैक्ट नंबर 1, अगर मीडिया रिपोर्ट की माने तो एरोप्लेन 1 सेकेंड में 4 लीटर फ्यूल की खपत करती है। फैक्ट नंबर 2, अगर कम मात्रा में चिंगम को निगला जाए तो कुछ खास असर नहीं होगा, लेकिन अगर बार बार चिंगम को निगला जाता है तो आपको आंत से जुड़ी समस्याएं पैदा हो सकती है।